गाइस फाइनली बुलडोजर का बना दिया मॉन्स्टर लुक। तो राम भाई सारे भाई ने तो जैसे कि 700 नंबर टायर ट्रैक्टर में डल चुके थे और अब बारी थी फ्रंट टायर की। तो फ्रंट टायर डालने का काम शुरू कर दिया और पहले वाले टायर को निकालकर 13 नंबर का टायर इंस्टॉल कर दिया और एक टायर में आप ट्रैक्टर की लुक देख ही सकते हो। और फिर दूसरा टायर लगाने का काम भी शुरू कर दिया और थोड़ी देर में डबल टायर लग चुके थे। तो सेम तरह से ही ट्रैक्टर के दूसरी साइड का टायर भी चेंज करने लगे और साथ में वेट भी इंस्टॉल कर दिया था ट्रैक्टर पर। लेकिन वेट लगने के कारण ट्रैक्टर का स्टेयरिंग ही नहीं घूम रहा था, तो वेट को उतार दिया और फाइनली ट्रैक्टर पर टायर इंस्टॉल हो चुके थे। और जिसके बाद ट्रैक्टर का लुक आप सब देख ही सकते हो। फिर ट्रैक्टर को लेकर चले गए मिस्त्री की शॉप पर और वहां पर जाकर मुर्गाड़ों की पत्ती लगवा दी और फ्लैग लगाने के लिए एक पाइप को भी वेल्ड कर दिया, क्योंकि ट्रैक्टर को लेकर गए हरिद्वार और उसका व्लॉग भी जल्दी आपको देखने को मिल जाएगा। तो उसके लिए वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।